गुड आफ्टरनून. सो आई थिंक सो इन लास्ट लेक्चर वी हैव स्टार्टेड विद द यूनिट नंबर 3, राइट. सो वी हैव डिस्कस द कंटेंट रिगार्डिंग द यूनिट नंबर 3, व्हाट आर द डिफरेंट टॉपिक दैट यू मस्ट हैव टू कवर. आई थिंक सो वी हैव स्टार्टेड विद वन ऑफ द टॉपिक दैट इज आईपी एज एन आईओटी नेटवर्क लेयर, एंड वी हैव सीन द बिजनेस केस फॉर द आईपी. सो वेयर द आईपी इज गोइंग टू बी यूज, ओके, व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ द आईपी, आई थिंक सो दैट वी हैव डिस्कस इन द previous lecture. So IT as an IoT network layer. So here we must have to consider the scenarios where you are actually using the IP. Okay, so that is what the business case for the IP. So this will describe the advantages of the IP from the IoT's perspective. Okay, see, currently the IP is implemented for doing the communication, okay, inside of internet. So the TCP/IP model has been implemented that uses the IPv4 as well as the IPv6 for the communication purpose or for the transmission purpose. But you must have to keep in mind that when you are dealing with the IoT networks, okay, so the devices are the constraint, even though whatever the network that you are implementing are also the constraint one. So you must have to think about the utilization of the internet protocol in regards with the IoT. Okay, so in regards with the IoT. So there may be some changes that you must have to made when you are establishing the IoT networks as compared to the general networks inside of an internet. So as again we know that we are having the node that's having the less capacity, the node that's having the less power. So these are the constraint nodes. Okay, so as they are constraint, we must have to do some modification to the existing IP. Okay, so that modification has been discussed in the second section, I think. So again, I think so we have covered this topic, right? The need for optimization. So this particular topic is regarding, and this will discusses the challenges of the constraint nodes as well as the devices when you must have to deploy the IP on it, okay, or you must have to use the IP on it. Then optimizing IP for the IoT, here the actual optimization is there. So whatever the protocol, whatever the different protocols that are available based on the optimization of IP, which is going to be used inside of the IoT. So the best example is nothing but you are just going to use the 6LoWPAN protocol for the communication purpose, which is the optimized version of the IPv6 basically. Okay, and it has been optimized for the IoT network itself. Then the last means what the subtopics for this one is nothing but the profile and the compliance, which consists of the list of an organization. Again, this architecture I think so we have discussed in the unit number 2. Okay, we have covered all these things, that is the core IoT functional stack, IoT data management and compute stack. Okay, so now we are dealing with this, yes, the network, what the network transport layer as well as IoT network management. Okay, ये दो इस unit के अंदर आपको आ जाएंगे. So the business case कहाँ कहाँ पर use होते थे ये तो देखा था हमने classes में. Then we have seen the advantages of the IP as it is the open and standard which has been defined by the IETF, versatile, ubiquitous, scalable, manageable and highly secure, stable and resilient, consumer market adoption is there as well as the innovation factor. So that the new things are there always, which is going to support the different nodes or number of nodes inside of a network itself. Okay, again we have seen the difference between the adoption as well as the adaptation of the IP. So adoption means only you must have to use the application layer gateway that must be implemented to ensure the translation between the non-IP and the IP layer. So for example, consider that few of the devices are there or few of the nodes are there, they are non-IP based.
इसका मतलब उसको हम आईपी एड्रेस प्रोवाइड नहीं कर सकते. लाइक इफ यू जस्ट गो फॉर द आईओटी इनसाइड ऑफ इंडस्ट्री, दैट इज इंडस्ट्री 4.0, सो मेनी ऑफ द मैकेनिकल डिवाइसेस आर देयर विच इज़ गोइंग टू बी ऑपरेटेड रिमोटली, बट वी आर नॉट एबल टू प्रोवाइड द लॉजिकल एड्रेस ओवर देयर, द आईपी एड्रेस फॉर दैट पर्टिकुलर डिवाइस. ओके, सो दैट इज एन एग्जाम्पल, दैट पर्टिकुलर नोड विल एक्ट एज एन एग्जाम्पल ऑफ द नॉन आईपी बेस. ओके, सो वेन वी से द वर्ड अडॉप्शन, सो अडॉप्शन इज नथिंग बट द एप्लीकेशन लेयर गेटवे, एंड इट इज इम्प्लीमेंटेड, और वी कैन से दिस गेटवे इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसलेशन बिटवीन द नॉन आईपी एंड द आईपी लेयर्स. एंड इफ यू जस्ट गो फॉर द adoption, so adoption involves the replacing of all non-IP layers with their IP layers counterparts. इसका मतलब पूरे के पूरे old device आपको निकाल देने हैं, new device that supports the IP that you must have to install, right? So example हमने consider किया, मेरे ख्याल से लिया था SCADA is there as well as ZigBee is there, which is an example. The SCADA is an example of adoption where you have to replace all the non-IP devices with the IP one. And if you just go for the ZigBee, so ZigBee is going to provide a gateway that is responsible for providing providing the communication between the non-IP as well as the IP layer. Okay, and again we have discussed these factors that are taken in consideration to determine what kind of model is best suited for the लास्ट मेल कनेक्टिविटी, या फिर आपका आईओटी नेटवर्क अगर आपको बनाना है तो क्या क्या चीज़ें आपको कंसिडर करनी पड़ेगी, वेदर द डेटा फ्लो इज द बाई डायरेक्शनल और यूनिडायरेक्शनल. ओके, अगेन आई थिंक सो वी हैव सीन ऑल दिस पॉइंट, बाई डायरेक्शनल वर्सेज यूनिडायरेक्शनल मीन्स वेदर द डेटा इज सेंडिंग फ्रॉम फुल फंक्शन नोड टू द पार्शियल फंक्शन नोड और इन द रिवर्स मैनर, या एट द सेम टाइम डेटा सेंडिंग भी हो रहा है और रिसीविंग भी हो रहा है एक आधे नोड के ऊपर, सो दैट विल बी कंसिडर एज एन बाई डायरेक्शनल. खाली डेटा सेंड हो रहा है आपका, सो दैट विल बी कंसिडर एज एन यूनिडायरेक्शनल. बेस ऑन दैट थिंग्स ऑल्सो यू मस्ट हैव टू इम्प्लीमेंट द नेटवर्क. अगेन द ओवरहेड, या ओवरहेड ऑफ द लास्ट माइल कम्युनिकेशन पाथ, कि कैसे आपको भेजना है और उसके अंदर एक्सेस चीज़ें आप क्या क्या भेज रहे हो, दैट यू मस्ट हैव टू कंसीडर. देन द डेटा फ्लो मॉडल एज वेल एज द नेटवर्क डाइवर्सिटी, सो दीज फोर पॉइंट्स आर टेकन इन कंसिडरेशन व्हेन यू आर गोइंग टू डिटरमाइन और व्हेन यू आर ट्राई टू इम्प्लीमेंट यूर ओन आईओटी नेटवर्क. ओके, सो नाउ इन द टुडेज लेक्चर वी विल डिस्कस द नीड फॉर द ऑप्टिमाइजेशन. Why we require the optimization when we are dealing with the optimization related to the IP itself. Okay, related to the IP itself. So whenever you are trying to install the IoT network, so what are the different changes that you must have to do, or what are the different modifications that you must have to do in order to establish a successful network. Successful network iska matlab kya hai, उसके अंदर आपका पूरा डेटा सेंस हो रहा है, ट्रांसमिट हो रहा है, कम्युनिकेशन प्रॉपरली हो रहा है, डेटा रिसीव हो रहा है एट द सर्वर साइड, एंड यू आर जस्ट टेकिंग द एक्शन बेस्ड ऑन द डेटा रिसेप्शन. ओके, सो when you try to build any IoT network, so every IoT network is largely to build on the IP suite. So IP suite means what? The TCP/IP. So as the IP is there, okay, internet protocol is there, so you must have to use the logical addresses. You must have to use the logical addresses in order to distinguish a particular entity inside of a network. So whatever the IoT networks, अभी देखो जितने सारे IoT network अभी भी implemented है, जितने सारे communication आप perform कर रहे हो, so all they are using the IP suite. But अभी जब हम IoT network consider करते हैं, या सिम यानी
अगर आप आईओटी नेटवर्क कंपेयर करोगे एक सादे नेटवर्क के साथ में, सो यू मस्ट हैव टू कंसिडर द कैपेबिलिटीज ऑफ ईच एंड एवरी नेटवर्क. सो इफ आई जस्ट कंसिडर द आईओटी नेटवर्क, सो इन दैट नेटवर्क वी आर हैविंग द सेंसर और वी आर हैविंग द स्मार्ट नोड. ओके, एंड इफ यू जस्ट कंसिडर द सिंपल नेटवर्क्स वेयर वी आर हैविंग द फोन और वी आर हैविंग द लैपटॉप, वेयर वी आर हैविंग द कंप्यूटर्स. ओके, सो दिस प्रोसेसिंग स्पीड as well as the memory as well as the data transmission rate are different for this network. Okay, so based on that you must have to do some modification inside of a IP suite. So challenges still exist for the IP inside of IoT, like integration of a non-IP element. Jaise humne dekha hai ki when you must either you must have to go for the adoption or the adaptation. अडॉप्शन के अंदर क्या कर रहे हैं, हम पूरा का पूरा चेंज कर रहे हैं. अडॉप्टेशन के अंदर हम एक गेटवे बना रहे हैं, सो दैट इज़ यूजफुल फॉर द कन्वर्जन ऑफ नॉन आईपी टू द आईपी लेयर्स. ओके, सो व्हेन यू आर ट्राई टू इंप्लीमेंट योर ओन आईओटी नेटवर्क, सो यू मस्ट हैव टू कंसिडर लाइक व्हाट द इंटीग्रेशन ऑफ नॉन आईपी एलिमेंट्स, हाउ यू आर गोइंग टू इंक्लूड द नॉन आईपी एलिमेंट्स इनसाइड ऑफ आईओटी. Then limit of a devices or limits of the devices. So for example, the particular network ke andar kitne device support ki jate, even though if I just using the Bluetooth for the implementation of the IoT, so I cannot have the devices more than 8. If I just consider the standard Bluetooth with the 1:7, that is one master and 7 slaves like infrastructure. So that's having, we're having the limitation to the नंबर ऑफ़ डिवाइसेस. ओके, ये लिमिटेशन क्यों आते हैं नंबर ऑफ़ डिवाइसेस के, देखो अगर मैं एग्रीकल्चरल या फिर एग्रीकल्चरल एप्लीकेशन के लिए जाता हूँ आईओटी के लिए, सॉइल मॉइस्चर डिटेक्ट करना है, तो एक सेंसर काम नहीं करेगा आपको. यू मस्ट हैव टू इंस्टॉल द मल्टीपल सेंसर्स. एज द मल्टीपल सेंसर्स आर देयर, इसका मतलब नोड बढ़ गए आपके, तो उतने सारे नोड्स वो नेटवर्क में सपोर्ट करने चाहिए. सो इट डिपेंड्स ऑन द टेक्नोलॉजी दैट यू आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट ओवर देयर. जैसे हमने देखा था वी कैन जस्ट इम्प्लीमेंट ZigBee, वी कैन जस्ट इम्प्लीमेंट द ब्लूटूथ, वी कैन जस्ट इम्प्लीमेंट द वाईफाई लाइट वर्जन. ओके, उसमें वाईफाई में भी लाइट वर्जन देखा था हमने मेरे ख्याल से, या यू कैन जस्ट गो फॉर द वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क. ओके, सो एज वेल एज द नेटवर्क लेयर लिमिटेशन, सम नेटवर्क लेयर लिमिटेशन आर ऑल्सो देयर, सो यू मस्ट हैव टू प्रोवाइड द सोल्यूशन फॉर ऑल दिस थिंग्स. सो सोल्यूशन फॉर वॉट, adding the non-IP elements inside of IP networks, then adding a number of devices, as well as providing the solution to the limits of the network layer, we require the optimization. So that is why you must have to go for the optimization of the IP-based IoT network. अब उस ऑप्टिमाइजेशन में यानी क्या क्या ऑप्टिमाइजेशन करने हैं या किस चीज़ के लिए ऑप्टिमाइजेशन करने हैं, सो यू मस्ट हैव टू गो फॉर द ऑप्टिमाइजेशन फॉर द नेटवर्क. ओके, विच इज़ बेस्ड ऑन द आईपी सूट, सो दे मस्ट सपोर्ट द कंस्टेंट नोड, दे मस्ट सपोर्ट द कंस्टेंट नेटवर्क, एंड ऑल्सो दे सपोर्ट द यूज़ ऑफ IPv4 एज वेल एज द IPv6. यू नो दैट इफ यू जस्ट गो फॉर द internet protocol version, so you are having the IPv4 as well as the IPv6. So I think so IPv4 is there in your computer network, right? So what is the limitation of the IPv4? Anyone knows what actually the limitation, why you must have to go for the IPv6? Yes, anyone? Yes, so right. The IP addresses may run out. Actually, run out ho gaye sare ke sare IP addresses. Okay, because we are having the different classes. This is chhod do. Jada se jada apna IP. If you just go for the IPv4, so it is the 32-bit long, and again that will be categorized in the different classes based on the host ID and the network ID. Okay, so class A, class B, class C, class D, and class E IP addresses we're having.
So where these categories are based on what we can say, the numbers of bits that are utilized for the network ID as well as the host ID. So network ID represents the network and the host ID represents the particular PC inside of a particular network. Okay. Right. So as we are having the issues related to the address space of the IPv4, you must have to go for the IPv6. Even though जब देखो IoT जब market के अंदर आ गया था, हमने unit number 1 में देखा था कि number of devices जो है 2010 में कम थे, 2015 में कुछ ज़्यादा हो गए थे, 2020 में एक user है तो उसके लिए 7 different devices are there. So that many devices are present inside of network. अगर हम 10 साल पहले या 15 साल पहले की बात करते हैं तो दो आदमी के पीछे एक डिवाइसेस रहता था नेटवर्क के अंदर, अभी एक आदमी के पीछे 7 डिवाइसेस हैं. तो उतने सारे डिवाइसेस आपको नेटवर्क के अंदर या पूरे यूनिवर्स के अंदर प्रेजेंट करने हैं. सो यू रिक्वायर द लार्जर एड्रेस स्पेस दैन द 32 बिट, यानी 2:32 बिट छोड़ के ज़्यादा एड्रेसेस आपको चाहिए. सो यू मस्ट हैव टू गो फॉर वॉट आई पी द अनदर वर्जन ऑफ द आई पी दैट इज नथिंग बट द आई पी वी सिक्स विच इज़ 128 बिट लॉन्ग. ठीक है, 128 बिट लॉन्ग. अब एड्रेस कैसे रिप्रेजेंट करना है क्या नहीं, वेदर यू मस्ट हैव टू यूज़ द डॉट, वेदर यू मस्ट हैव टू यूज़ कोलन, ये सारी चीज़ें आपको सी एन में बताई जाएगी कंप्यूटर नेटवर्क के अंदर. बट वेन वी टॉक अबाउट द आई पी वर्जन, सो हियर यू हैव टू इम्प्लीमेंट द प्रोटोकॉल दैट सपोर्ट्स द IPv4 as well as that must support the IPv6 also. ठीक है, ऐसे मॉडिफिकेशन आपको करने हैं कि IoT के जितने सारे नेटवर्क आप इम्प्लीमेंट करना चाहते हो या फिर उसके अंदर प्रोटोकॉल जो इम्प्लीमेंट करना चाहते हो, दैट मस्ट सपोर्ट द IP version 4 फॉर द कम्युनिकेशन एज वेल एज द IP version 6 फॉर द कम्युनिकेशन पर्पस. राइट, सो व्हाट कैन बी डन फॉर द कंस्टेंट, या कंस्टेंट नोड क्या रहते हैं, उनके कैटेगरीज क्या रहते हैं. आई थिंक सो मैंने कैटेगरी क्लास, यानी कंस्टेंट नोड की कैटेगरीज हमने देखे थे, क्लास 0, क्लास 1 एज वेल एज द क्लास 2 नोड्स इन द यूनिट नंबर 1. राइट, क्लास 0 दैट्स हैविंग वेरी लो मेमोरी, लो प्रोसेसिंग स्पीड एक्सेट्रा एक्सेट्रा, या उनकी मेमोरी जो रहती थी आपकी बाइट से लेके किलो बाइट के अंदर प्रेजेंट थी. उसके बाद में क्लास 1 है, उसके अंदर मेमोरी थोड़ी ज़्यादा रहती है, और क्लास 2 जो है वो रेगुलर आपके PC या मोबाइल फ़ोन्स रहते हैं आपके. सो इफ यू जस्ट गो फॉर द कंस्ट्रेंट नोड, सो द डिवाइसेस दैट आर वेरी कंस्ट्रेंट इन द रिसोर्सेस मे कम्युनिकेट इनफ्रीक्वेंटली टू ट्रांसमिट द फ्यू बाइट्स एंड मे हैव लिमिटेड सिक्योरिटी एंड मैनेजमेंट कैपेबिलिटीज. देखो अभी आपको आपका खुद का IP इनेबल IoT नेटवर्क इम्प्लीमेंट करना है, तो पहली चीज़ है कि उसके अंदर हमको कंस्ट्रेंट नोड रखना है. कंस्ट्रेंट नोड का मतलब उसके अंदर पूरे की पूरे लिमिटेशन है. सो इट्स हैविंग द लिमिटेशन रिगार्डिंग इट्स पावर. ओके, यानी बैटरी पावर रहते हैं वो डिवाइसेस, तो आपको पावर कंजम्पशन जो है वो भी लेस करना चाहिए. उसके बाद में डेटा ट्रांसमिशन रेट है वो भी कम रहता है उनका, डेटा प्रोसेसिंग जो है वो भी कम रहती है क्योंकि उनके पास में मेमोरी अवेलेबल नहीं रहती. तो ऐसे चीज़ें, ऐसे नोड अगर आपके पास में नेटवर्क है, तो पहली चीज़ आपको क्या करनी पड़ेगी, यू मस्ट हैव टू डू व्हाट, द डिवाइसेस दैट आर वेरी कंस्ट्रेंट इन द रिसोर्सेज, ऐसे डिवाइसेस के लिए सो दे मे कम्युनिकेट इनफ्रीक्वेंटली टू ट्रांसमिट द फ्यू बाइट्स. इसका मतलब मेरे पास में अ स्मार्ट नोड इज़ देयर. ओके, दैट नोड हैविंग द सेंसर एंड सम मेमोरी पावर अवेलेबल विथ इट. सो वो नोड क्या करेगा, एंड इट इज़ द बैटरी ऑपरेटेड नोड, तो वो क्या करेगा, ऑलवेज नेटवर्क के अंदर वो प्रेजेंट नहीं रहना चाहिए. वो कब नेटवर्क के अंदर प्रेजेंट रहेगा, व्हेन दैट नोड वांट टू सेंड सम डेटा. ओके, सो दैट कम्युनिकेशन, यानी इसका मतलब ऐसे आपको अडॉप्शन करना पड़े, सॉरी ऐसे मॉडिफिकेशन वहाँ पर करना पड़ेगा. सो दैट विल डू वॉट, दैट कम्युनिकेट इनफ्रीक्वेंटली टू ट्रांसमिट द फ्यू बाइट्स. फ्रिक्वेंटली कम्युनिकेट नहीं करेगा, इनफ्रिक्वेंटली कर रहा है इसका मतलब आधे घंटे के बाद में, 15 मिनट के बाद में, 1 घंटे के बाद में, वो एक बार
कुछ डेटा आपका सेंड करेगा एंड मे हैव लिमिटेड सिक्योरिटी एंड द मैनेजमेंट कैपेबिलिटी। जितनी ज़्यादा सिक्योरिटी अगर बढ़ा दी तो सारा यानी पावर कंजम्पशन बढ़ेगा, उसके बाद में ओवरहेड बढ़ेगा, उसके बाद में व्हाट वी कैन से बैंडविड्थ जो लगने वाली वो भी ज़्यादा लगेगी। इवन द इफ यू जस्ट इंक्रीज द सिक्योरिटी दैट मे लीड्स टू इंक्रीज इनटू द मेमोरी कंजम्पशन। ओके, मेमोरी भी ज़्यादा लगने वाली है, प्रोसेसिंग स्पीड जो है वो ज़्यादा लगने वाली है। सो दिस ड्राइव्स द नीड फॉर द आईपी अडॉप्टेशन मॉडल। ओके, अडॉप्टेशन करना है वेयर द नोड्स कम्युनिकेट थ्रू द गेटवे एज वेल एज द प्रॉक्सीज। सो यू मस्ट हैव टू अडॉप्शन में देखा था हमने क्या करना है आपको। सो यू मस्ट हैव टू इस्टेब्लिश द गेटवेज ओवर देयर। अडॉप्शन के अंदर क्या किया था हमने कि गेटवे नहीं बनाए थे, उसके अंदर हमने रिप्लेस ही किया था पूरा। Now again, if you are having the devices with the enough power and the capacities to implement the stripped down IP stack or non-IP stack, अगर कुछ devices आपके पास में है तो उसके पास में ज़्यादा power है available. So in this case, you may implement either an optimized IP stack and directly communicate with the application server. That is nothing but the through the adaptation model. Or go for the IP or non-IP stack and communicate through the gateways and the proxies, that like what the adaptation model. And when you go for the devices that are similar to the generic PCs in terms of computing and the power resources but have constrained networking capacities, अभी यहाँ पे देखो networking capacities जो है वो constraint है। उसका example उन्होंने बताया low bandwidth, okay, less bandwidth है वो network की। So at that time, okay, so these nodes usually implement the full IP stack, but the network design and the application behavior must cope with the bandwidth concern. खाली उनका transmission rate जो है वो कम रहने वाला है। अभी देखो मेरे पास में low end devices है तो वो infrequently communicate करेंगे, अगर मेरे पास में high end devices है comparatively to these low end devices. Okay, so what they will do, so the people or who is working on the IoT network, they can implement either on the Optimize IP stack, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो भी changes किए हैं and directly communicate with the application server like you are using the adoption model or you can just implement the gateway like a adaptation model. You can just implement the gateway and the proxies through which the data can be communicated with the application server. Okay. या फिर आपके पास में directly PCs है but कंस्टेंट नेटवर्क है, कंस्टेंट नेटवर्क का उन्होंने मेरे ख्याल से नेक्स्ट कंस्टेंट नेटवर्क ही है। कंस्टेंट नेटवर्क का मतलब है नेटवर्क दैट हैविंग द लिमिटेड कैपेसिटी, कंस्टेंट नोड नोड दैट हैविंग सम लिमिटेड स्पेसिफिकेशंस जो है उसके वो कम रहेंगे। तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, क्या चेंजेस रहेंगे इन ऑर्डर टू यूटिलाइज द आईपी, इन ऑर्डर टू यूटिलाइज द आईपी। तो हमारे पास में 3 डिफरेंट सिनेरियोज है फॉर द कंस्टेंट नोड। इफ दैट डिवाइस इज टू कंस्टेंट, बहुत सारे लिमिटेशन हैं तो क्या करने वाले हैं, कुछ कम लिमिटेशन है तो कैसे इम्प्लीमेंट करोगे, और कुछ लिमिटेशन ही नहीं है खाली नेटवर्क नेटवर्क के लिए लिमिटेशन है। सो यू मस्ट हैव टू व्हाट वी कैन से यू मस्ट हैव टू गो विद द लो बैंडविड्थ। इसका मतलब डेटा ट्रांसमिशन जो रहेगा वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग रहेगा, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा सेंड करने के लिए मुझे ज़्यादा टाइम लगेगा, कम अमाउंट का डेटा रहेगा तो जल्दी भेज सकता हूँ, बट स्टिल आई एम हैविंग द लेस बैंडविड्थ। इसका मतलब अपलोडिंग एज वेल एज डाउनलोडिंग जो रहेगा डेटा का वो कम रहने वाला है। देन वी कैन हैव द कंस्टेंट नेटवर्क। कंस्टेंट नेटवर्क क्या है, अंदर क्या आएगा आपका, कंस्टेंट नेटवर्क कैन हैव हाई लेटेंसी एंड हाई पोटेंशियल फॉर द पैकेट लॉस। एज अभी देखो कंस्टेंट नेटवर्क का मतलब है द नेटवर्क दैट हैविंग सम लिमिटेशन। ओके सॉरी, कंस्टेंट नेटवर्क दिस हैविंग सम लिमिटेशन। नाउ दिस लिमिटेशन अब नेटवर्क है सो नेटवर्क के लिए लिमिटेशन क्या रह सकते हैं, एक नंबर ऑफ डिवाइसेस, ओके नंबर ऑफ डिवाइसेस इसका मतलब दिस द कंस्टेंट नेटवर्क डज नॉट सपोर्ट द लार्ज नंबर ऑफ डिवाइसेस, so we are having the limited number of devices itself. Okay, so that is what the first limitation. Second limitation is nothing but the transmission rate. Okay, transmission rate, so the transmission rate for the constraint network is very less.
or we can say the low transmission rate. Even though, so this low transmission rate that deals with what we can say the in terms of a bandwidth, okay, in terms of a bandwidth, the constrained networks have the less bandwidth, or we can say the low bandwidth. So as they were having the low bandwidth, okay, bandwidth ki kam hai, to iska matlab data yani time jo lagne wala hai data transmit karne ke liye wo zyada lagega. So we are having the high latency as well as there are high potential for the packet loss. अब ये लिमिटेशन ये नेटवर्क के लिए लिमिटेशन है. सो दिस कंस्टेंट नेटवर्क डज नॉट गिव यू द गारंटीड ऑफ डेटा ट्रांसमिशन. ओके, गारंटीड डेटा ट्रांसमिशन एक्नॉलेजमेंट वगैरह यूज होते हैं नहीं होते हैं ऐसे कुछ बोल नहीं सकते. सो देर मे बी अ चांसेस दैट यू आर जस्ट लूजिंग द पैकेट. नाउ इफ यू जस्ट गो फॉर यानी ऐसे अगर देखोगे सो दिस इज कॉल्ड एज एन एल एल एन दैट इज व्हाट वी कैन से द हाई लेटेंसी. ओके, यानी यहाँ पे अगर देखा जाएगा एंड द हाई पैकेट लॉस, हाई लेटेंसी एंड द हाई पैकेट लॉस नेटवर्क, और वी कैन से लेटेंसी एज वेल एज लॉसी networks. Okay, so the constrained networks are limited by the low power, low bandwidth, low bandwidth links. Either it may be a wired or it may be a wireless, no issue. Wired भी रह सकते हैं, wireless भी रह सकते हैं, but they are having the low power. अब low power है उनका processing speed जो है वो कम है, तो फिर से यानी लेटेंसी अगर मैं कंसिडर करता हूँ एनी वन कैन जैसे डिले छोड़ के लेटेंसी के लिए कुछ डेफिनेशन बोल सकते हो आप, द डेफिनेशन फॉर द लेटेंसी डिले वाला वर्ड छोड़ के दूसरा कि लेटेंसी बोले तो क्या रहेगा. यस एनीवन, हाँ लैग. ओके, सो दिस इज रिलेटेड टू द टाइम, राइट. सो व्हेन आई कंसिडर इन जनरल लेटेंसी टाइम डिले वगैरह आप जैसे बोल सकते हो, लेकिन क्या होता है द लेटेंसी इज नथिंग बट द टाइम टेकन बाय अ पर्टिकुलर व्हाट वी कैन से द पैकेट फ्रॉम द क्रिएशन ऑफ द पैकेट देन ट्रांसमिशन ऑफ द पैकेट एंड अप टू द रिसिप्शन ऑफ द पैकेट. यानी वो पैकेट तैयार हो रहा है उसके बाद में ट्रांसमिट हो रहा है प्रोसेस हो रहा है उस या फिर उसके बाद में रिसीव होने के बाद में प्रोसेस हो रहा है, ये पूरा जो टाइम हम कंसिडर करते हैं दैट इज कंसिडर एज एन लेटेंसी इटसेल्फ. ओके, सो अब उसके अंदर डिले हम बोल देते हैं कि वी आर हैविंग द प्रोसेसिंग डिले, वी आर हैविंग द नेटवर्किंग डिले, ऐसे कंसिडर करते हैं. लेकिन जब व्हेन वी से द when we say the high latency, so इसका मतलब you require the higher amount of a time in order to transmit that particular message or that particular packet as compared to the any regular IP network. Okay, क्या reason है इनकी latency क्यों ज़्यादा है, because they are having the low power as well as they are having the low bandwidth. Okay, low power as well as they are having the low bandwidth. Okay, so now see, when we are dealing with a constrained network, so you must have to use one golden rule, and that golden rule is nothing but when you go for utilization of any constrained network, okay, so you must have to use what underreact to the failure. Failure bhi ho gaya, iska matlab loss bhi ho gaya, so bhi you don't have to do any kind of a action. Ab iska matlab kya hota hai? Now consider that I am having a general IP based network, okay, and which is useful for the computers only, okay, or high end computers. So जब भी हम data transmit कर रहे हैं we are having जैसे TCP IP use किया, TCP के अंदर हम consider करते हैं we are having the acknowledgement, right?
डेटा रिसीव हुआ या नहीं हुआ, पैकेट रिसीव हुआ या नहीं हुआ, तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो एक्नॉलेजमेंट की तरफ से आती है। सो फॉर एग्जांपल इफ़ यू रिसीव द एक्नॉलेजमेंट, इसका मतलब क्या है, डेटा ट्रांसमिशन आपका सक्सेसफुल हो गया है। इफ़ यू आर नॉट रिसीविंग द एक्नॉलेजमेंट, ओके एक जनरल सिनेरियो बोल रहा, यानी ऐसे भी होता है कि डेटा रिसीव नहीं हुआ तो भी एक्नॉलेजमेंट आता है आपको कि ये वाला पर्टिकुलर डेटा आपको रिसीव नहीं हुआ। सो इफ यू जस्ट गो फॉर द डेटा ट्रांसमिशन एंड बेस्ड ऑन द एक्नॉलेजमेंट, ओके सो यू आर एबल टू रीट्रांसमिट द पर्टिकुलर पैकेट्स इन ऑर्डर टू एश्योर दैट द गारंटेड डिलीवरी ऑफ अ पैकेट टू द डेस्टिनेशन और वी कैन से द सर्वर साइड। बट इन केस ऑफ द कंस्टेंट नेटवर्क, ओके इफ सच केस हैपन्स, इफ एनी पैकेट लॉस इज देयर, सो यू डोंट हैव टू बॉदर अबाउट दैट। पैकेट लॉस हो गया तो गया, क्योंकि उसके अंदर हम कुछ नहीं कर सकते, बिकॉज दिस कंस्टेंट नेटवर्क इज लिमिटेड बाय इट्स पावर एज वेल एज द बैंडविड्थ। सो व्हेन यू आर यूजिंग द कंस्टेंट नेटवर्क यू मस्ट हैव टू गो फॉर द गोल्डन रूल, लाइक व्हाट, अंडर रिएक्ट टू फेल्योर, कुछ भी नहीं करना है, एंड ड्यू टू द लो बैंडविड्थ एंड अ कंस्टेंट नेटवर्क दैट ओवर रिएक्ट कैन लीड टू द नेटवर्क कोलैप्स। नेटवर्क कोलैप्स क्यों हो सकता है, समझो जैसे अगर आपने बोला कि एक्नॉलेजमेंट बढ़ाना है तो ट्रैफिक बढ़ेगी, ट्रैफिक बढ़ गई आपका अगेन व्हाट वी कैन से ट्रांसमिशन डिले आ जाएगा फिर से, और ऐसा टाइम आएगा कि नेटवर्क के अंदर और वो लो एंड नेटवर्क के अंदर बहुत सारे पैकेट रहेंगे, ओके एंड द डेटा विल नॉट बी ट्रांसमिटेड, ओनली पैकेट्स आर प्रेजेंट इन साइड ऑफ अ नेटवर्क दैट रिजल्ट्स इन टू द इंक्रीज इन द नेटवर्क ट्रैफिक, ओके एंड अल्टीमेटली वी आर नॉट एबल टू सेंड एनी काइंड ऑफ अ डेटा फ्रॉम वन नोड टू द अनदर नोड एंड इन दैट केस द नेटवर्क विल कोलैप्स, राइट। सो व्हेन यू मस्ट यूज अ कंस्टेंट नेटवर्क, सो यू हैव टू ऑप्ट फॉर दिस गोल्डन रूल, कुछ भी होता है तो भी रिएक्ट नहीं करना है, भले अंडर रिएक्ट टू द फेल्योर, क्योंकि अगर आप कुछ करना चाहोगे तो आपका पूरा नेटवर्क कोलैप्स हो जाएगा, ओके। सो ओनली द थिंग दैट यू मस्ट हैव टू डू इज नथिंग बट कंट्रोल द प्लेन ट्रैफिक दैट मस्ट ऑल्सो बी केप्ट एज एन मिनिमम, से नेटवर्क नोड या नेटवर्क के ऊपर जो व्हाट वी कैन से लोड है वो लोड हम कम कर सकते हैं ओनली, ओके दैट इज़ ओनली द थिंग दैट प्रोवाइड यू द सॉल्यूशन फॉर द कंस्टेंट नेटवर्क। अभी कंस्टेंट नेटवर्क है हमारे पास में, यानी नेटवर्क के लिए भी कुछ लिमिटेशन है, सो यू मस्ट हैव टू डू सम चेंजेस बेस्ड ऑन दिस आल्सो। पहले हमने देखा कि नोड के साथ में लिमिटेशन है तो क्या करना है, अभी हमने देखा है कि नेटवर्क के साथ में लिमिटेशन है तो आपको क्या क्या यानी ऑप्टिमाइजेशन करना ज़रूरी है, यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, क्या ऑप्टिमाइजेशन करने हैं वो हम नेक्स्ट टू नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि क्या क्या टाइप के ऑप्टिमाइजेशन आपको करने पड़ेंगे। नाउ इफ़ यू जस्ट गो फॉर द आईपी वर्जन, सो व्हाटएवर द डिवाइसेस करंटली प्रेजेंट इनसाइड ऑफ द नेटवर्क और इन द यूनिवर्स दे सपोर्ट द IPv4 एज वेल एज द IPv6, ये तो हमने डिस्कस किए थे। IPv4 का एड्रेसिंग 32 बिट है, IPv6 128 बिट है, राइट। सो अभी जितने सारे नेटवर्क ऑलरेडी आपके पास में इम्प्लीमेंटेड है, हमने देखा था कि IPv4 में 32 बिट एड्रेसेस है तो हमारे पास में वो एड्रेसेस बहुत सारे कम हैं, सो वी आर एग्जॉस्टिंग द एड्रेस स्पेस ओवर देयर, सो दैट्स व्हाई यू मस्ट हैव टू मूव फॉर द IPv6। एज़ यू आर मूविंग फ्रॉम द IPv6, सो इसका मतलब क्या रहेगा, सो वेन एवर यू आर इम्प्लीमेंटिंग एनी काइंड ऑफ अ नेटवर्क, सो वट एवर द डिवाइसेज दैट आर करंटली वर्किंग ऑन द IPv4 मस्ट बी सपोर्टिंग द IPv6 must be supporting the IPv6 and this is available, okay, so that can be done by using the concept of a tunneling for the general network, right? So abhi aapka khud ka IoT network aapko implement karna hai, so best way hai you must have to go for the IPv6, but abhi dekho networking
इसके पूरे डिवाइसेस अगर हमने चेक किए, ये पूरा एक इंटरनेट है ऐसा कंसीडर करके चलो, अब इसके अंदर के डिवाइसेस अगर मैंने कंसीडर किए, सो नियरली 60% ऑफ डिवाइसेस करंटली यूटिलाइजिंग द IPv4, राइट? 60% ऑफ द डिवाइसेस इनसाइड ऑफ अ नेटवर्क करंटली ओके सपोर्टिंग द IPv4, दे डज नॉट सपोर्ट द IPv6, ठीक है? सो अगर उसके अंदर कन्वर्जन करना है तो मैंने आपको टनलिंग का कंसेप्ट तो बता दिया था, बट यू वेन एवर यू आर गोइंग टू इम्प्लीमेंट द IP बेस्ड IoT नेटवर्क, सो यू मस्ट हैव टू डिज़ाइन द नेटवर्क दैट मस्ट सपोर्ट द वर्जन 4 एज वेल एज द वर्जन 6, वर्जन 4 एज वेल एज द वर्जन 6. सो इवन दो इट मे सीम्स नेचुरल टू बेस ऑल द IoT डिप्लॉयमेंट्स ऑन द IPv6, स्टिल यू मस्ट हैव टू राइट समथिंग सो दैट दिस IoT नेटवर्क ऑल्सो सपोर्ट द IPv4. ओके, सो टेक्निक्स सच एज टनलिंग एंड द ट्रांसलेशन नीड टू बी एम्प्लॉयड in the IoT solution to ensure the interoperability between the IPv4 as well as the IPv6. Likewise, जैसे tunneling हमने regular network के अंदर utilize की, the same kind of a concept you must have to implement inside of the IP-based IoT network. Okay, so when you are just utilizing IPv4 and IPv6 in order to support inside of IoT, so you must have to consider the application of protocol, cellular provider and the technology, serial communication as well as the IPv6 adaptation layer. Okay, so application protocol abhi bahut sare so बहुत सारे प्रोटोकॉल जो है एप्लीकेशन लेयर के, दे सपोर्ट्स द IPv4 एंड फ्यू न्यू प्रोटोकॉल दे आर गोइंग टू सपोर्ट द IPv6. तो अभी जैसे कंसिडर करके चलो कि मैं 6 लो पैन अगर कंसिडर कर देता हूँ, so it uses the IPv6, it uses the IPv6 or some aise agar samajh mein nahi aate, so for example consider karke chalo I am having the X and Y as an protocol of a application layer and this X protocol uses abhi jaise hamare paas mein hai we are having the physical data link network ट्रांसपोर्ट सेशन प्रेजेंटेशन एंड एप्लीकेशन लेयर. ओके, अब उसके अंदर से भी हम खाली अगर ये का TCP/IP अगर कंसिडर करते हैं, सो वी आर हैविंग द फिजिकल नेटवर्क ट्रांसपोर्ट एंड एप्लीकेशन लेयर. ओके, and now so in application layer we are having the protocol based on the application specific protocol, so we are having the HTTP, okay, then SNMP, like different protocols are there in the application layer. Okay, so they are using आइदर यानी अब इसके बेस के ऊपर दे आर यूजिंग द IP अगेन इन दैट दे आइदर सपोज द IPv4 और IPv6. सो लेट सपोज दैट एक्स एंड वाई आर द एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल, सो एक्स इज वर्किंग ऑन द वर्जन 4 एंड वाई इज वर्किंग ऑन द वर्जन 6. सो इसका मतलब क्या है, एप्लीकेशन प्रोटोकॉल जो कुछ आप यूज़ कर रहे हो उसके नीचे के लेयर का जो प्रोटोकॉल है उसका कौन सा वर्जन वो यूज़ कर रहा है उसके बेस के ऊपर भी आपको चूज़ करना पड़ेगा. सो विच वर्जन यू मस्ट हैव टू गो फॉर, वेदर यू हैव टू इम्प्लीमेंट द नेटवर्क बेस्ड ऑन द IPv4 और वेदर यू मस्ट हैव टू इम्प्लीमेंट द नेटवर्क बेस्ड ऑन द IPv6. देन
Next one is nothing but the cellular provider and the technology. So let's as we know that we're having the different what we can say the standard over here from 1, 2, 3 and 4G. जैसे हम एज है, जी पी आर एस है, एच एस डी पी ए है, एच एस पी ए है, ओके, वो स्टैंडर्ड जो आप यूज़ कर रहे हैं. सो अप टू 3G, वट एवर द स्टैंडर्ड्स देयर अप टू 3G, दे ओनली सपोर्ट्स द IPv4 वर्जन 4, ओके. एंड लेटर ऑन वट एवर द डिवाइसेज दैट आर अवेलेबल विथ अस, सो दोज आर सपोर्टिंग द 4G एज वेल एज द 5G, सो दे कैन बी ऑपरेटेड ऑन IPv4 as well as the V6. Okay. Now again considering you are again implementing your own IoT network based on the IP. अब उसके अंदर अगर हमने 4G वाले devices use किए, ऐसे consider, वैसे तो device उतने use नहीं कर सकते because we are having the limitation. लेकिन consider करके चलो कि 4G and onwards वाले devices आपने use किए, so you must have to implement the IoT networks based on the IP version 6. But still we are having all the devices with the low end, okay, so you must have to go for the IPv4. But when we are again dealing with the IPv4, we are having the limited address space. So उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा number of devices आपको लग रहे हैं, so you must have to go for again implementation of the IoT network based on the IPv6. Then next one is nothing but the serial communication. So this is going to be mostly used into the industry itself. So in the industry we are having the different machineries that are going to transmit the data, and in order to do the data transmission they uses the serial bus. Okay. They are going to utilize in the serial bus. So us case mein all the serial communications are supported by the IPv4 only. And so this type of serial communication is not going to be supported by the IPv6. So usko hum kaise utilize kar sakte hai, uske andar kaise changes kar sakte hai. And last one is nothing but the IPv6 adaptation layer. So it is the intermediate layer, likewise it is the gateway, or we can say it is the tunneling. So simply you are just try to combine the devices that can map or that can utilizes the mapping from IPv4 to the IPv6. Okay, such adaptation layer must be included inside of a TCP/IP. Okay, so that adaptation layer, कि उसके अंदर क्या क्या करना है, क्या क्या changes करने चाहिए, so that we will discuss into the next lecture. Okay, ये adaptation layer जो है ये हम next lecture में देखेंगे. अभी तक कुछ problem है आपको, any difficulty?